अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक। तो अभी इतना प्यारा बारिश वाला मौसम हो रहा था, ऐसे लग रहा था सर्दी फिर से वापस आ गई है। और देखते देखते इतनी तेज़ तूफ़ानी बारिश स्टार्ट हो गई। और ये 2 दिन का मैंने मिनी व्लॉग बनाया है। और मैंने यहाँ पे ब्रोकली मंगवाई थी, तो बस जल्दी से ना मैं इसको स्टोर करी थी। मैं इसको जो है ना एज़ इट इज़ ही फ्रिज में रख दूँगी, फिर मैं इसको ब्लांच करके जो है ना फिर इसको मैं सेव कर लूँगी। और मीनवाइल मौसम इतना अच्छा हो रहा था, तो मैंने सोचा मैं अपने लिए पास्ता बना लेती हूँ। और ये मैंने एक जो है ना ऑयल स्प्रे बॉटल ली थी न्यू, और लिटरली ये बहुत वर्थ इट है। और बस फिर मैंने एक चुटकी बजाई और सारे बर्तन वॉश कर दिए। और मैंने यहाँ पर ना फ्रोज़न ब्रोकली निकाली थी जो पहले से मैंने स्टोर की हुई थी। तो बस मैं उसके साथ जो है ना ये मज़ेदार सा ब्रोकली वाला पास्ता बनाऊंगी। और मीनवाइल जो है ना फिर से बारिश स्टार्ट हो गई थी रात को। तो बस यहाँ पर मैं अपने पास्ते पे जो है ना वो फाइनली ऑलिव ऑयल ड्रिजल करूँगी। और लिटरली इतने मज़े का ये पास्ता बना था। और नेक्स्ट डे जो है ना फिर से जो है ना इतनी तेज़ तूफ़ानी बारिश स्टार्ट हो गई थी। एंड दैट्स ऑल फॉर टुडेज़ वीडियो।